क्या होगा अगर आप खुली आंखों से छींकें? क्या आपकी आंखें बाहर आ जाएंगी? वैज्ञानिक कारण यह है कि छींकते समय हमारी आंखों की मांसपेशियां स्वतः बंद हो जाती हैं। यह एक रिफ्लेक्स एक्शन है जिससे हमारी आंखों की सुरक्षा होती है। आंखों और नाक की नसें आपस में जुड़ी होती हैं, लेकिन इतनी मजबूत होती हैं कि छींकने से आंखें बाहर नहीं आ सकती। छींकते समय ट्राइजेमिनल नर्व सक्रिय हो जाती है, जो चेहरे और आंखों की मांसपेशियों को नियंत्रित करती है। यह नर्व आंखों की मांसपेशियों को बंद करने का संकेत भेजती है, जिससे आंखें